नमस्कार दोस्तों, ज्ञान की बातें में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपको बताऊंगा खांसी और बलगम को जड़ से कैसे सफाया करें। खांसी एक बहुत ही परेशान और बाधित करने वाली दर्दनाक बीमारी है। यह हमारी नींद को बर्बाद कर सकती है। भले ही हमारी नौकरी मांग करे कि हम जोर से बात नहीं कर सकते, ऐसी स्थिति में हम में से ज़्यादातर लोग दवा की दुकान की ओर भागते हैं और कुछ अंग्रेजी दवाइयों का प्रयोग करते हैं या उपयोग करते हैं। और जैसा कि आप जानते ही हैं, मैं कुछ नई बात नहीं बता रहा हूँ कि अंग्रेजी दवाइयाँ जो होती हैं उसके साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। जबकि हम इस बीमारी का इलाज घरेलू तरीके से भी कर सकते हैं या फिर कहें आयुर्वेदिक तरीके से भी कर सकते हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि इसके लक्षण क्या हैं। क्या आपको गले और छाती में कुछ जमा हुआ महसूस हो रहा है? सांस लेने में तकलीफ और लगातार छींकें आ रही हैं? ये सारे लक्षण बलगम जमा होने के होते हैं। साथ ही नाक बहना और बुखार आना भी इस समस्या के प्रमुख लक्षण हैं। बलगम हालांकि खतरनाक नहीं होता है, लेकिन अगर ये लंबे वक्त तक जमा रहे तो इससे आपको श्वास संबंधी अनेक समस्याएं हो सकती हैं। बलगम जमने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं, जैसे कि सर्दी जुकाम, फ्लू, वायरल इन्फेक्शन, साइनस, अत्यधिक स्मोकिंग इत्यादि। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा घरेलू उपचार बताऊंगा जिससे आपकी छाती की बलगम तथा खांसी का नामो निशान मिट जाएगा। तो चलिए इस विधि के बारे में मैं आपको बताता हूं। इस आयुर्वेदिक उपचार के बारे में मैं आपको बताता हूं। सामग्री इसमें क्या क्या हमें रखना है। सामग्री में हम आधे किलो ताज़ा गाजर लेंगे और 3-4 चम्मच शहद की ज़रूरत पड़ेगी। सामग्री में बस हमें 2 चीज़ की ज़रूरत है, आधे किलो गाजर, ताज़े गाजर और 3-4 चम्मच शहद। बस 2 चीज़ों की ही ज़रूरत है। तो इस उपचार को बनाएंगे कैसे? इस उपचार को बनाने की विधि बताता हूं मैं। पहले हम गाजरों को टुकड़े में काट लेंगे, फिर गाजरों को पानी में डालकर उबालेंगे ताकि यह मुलायम हो जाए। ध्यान रखो दोस्तों, गाजरों को जिस पानी में उबालें उस पानी को संभाल कर रखें, उसको फेंकें ना, क्योंकि उसको हम बाद में यूज करेंगे। अब गाजरों को ब्लेंडर में डालकर ब्लेंड करें। उबाले हुए गाजरों को अब हम ब्लेंडर में डालकर ब्लेंड करेंगे। उसके बाद जो गाजर का पानी जो था उसके पानी में शहद को मिक्स करें और फिर इस मिश्रण को ब्लेंड की हुई गाजरें डालकर मिक्स करें। अब इस मिश्रण को ठंडी जगह तथा 8 से 10 डिग्री सेल्सियस के तापमान में स्टोर करके रखें और इसको रोजाना दिन में 3-4 चम्मच इस मिश्रण का सेवन करें। 1-2 दिनों में ही आपको फर्क नजर आने लगेंगे और कुछ ही दिनों में छाती की बलगम और खांसी का सफाया हो जाएगा। तो ये था दोस्तों कि हम गाजर और शहद से कैसे अपने खांसी और बलगम का इलाज कर सकते हैं और जड़ से सफाया कर सकते हैं। और इसके कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होंगे, बल्कि आपको गाजर खाएंगे, गाजर के मिश्रण खाएंगे तो आपके शरीर के लिए बेनिफिशियल होगी। तो ये था आज का खांसी और बलगम को जड़ से मिटाने के तरीके। नए वीडियो में मैं नए उपचार, घरेलू नुस्खे के साथ हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।